इसकी मम्मी ने तो इसे घर से ही निकाल दिया। पर दोस्तों, इस लड़के को खाना बनाना आता है, तो ये लड़का फटाफट रोस्टेड चिकन बनाने लगता है। तभी उसकी मम्मी उसे दूर से देखती रहती हैं। फिर ये लड़का दही की चटनी बनाता है। इतना स्वादिष्ट खाना देखकर इस लड़के की मम्मी भी इसे चिकन मांगने आती हैं। तो दोस्तों, आप ही बताओ कि इस लड़के को अपनी मम्मी के साथ चिकन खाना चाहिए या अकेले। और दोस्तों, आपको आपके मम्मी पापा की कसम, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में बताओ कि अब इस लड़के को क्या करना चाहिए।